हेलो दोस्तों, मैं कुमार एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल टाइम टू टेक पे। दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त एप्लीकेशन का रिव्यू लेकर के आया हूं। दोस्तों, इस एप्लीकेशन के रिव्यू में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने नाम की खुद की रिंगटोन इस एप्लीकेशन से बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसके लिए आपको किसी भी सर्विस प्रोवाइडर वोडाफोन, आइडिया या जियो से कोई भी मंथली पैक या ईयरली पैक रिंगटोन्स के लिए नहीं लेना पड़ेगा। दोस्तों, आप इस एप्लीकेशन के थ्रू फ्री में अपने नाम की रिंगटोन्स बना सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहिए मेरे साथ। ये कौन सी एप्लीकेशन है, ये सब मैं दिखाऊंगा आपको वीडियो में, तो वीडियो के बीच में स्किप मत करिए। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को बहुत ही छोटा सा काम करना होगा, या जो लोग मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, सबसे पहले तो आप चैनल को कर दीजिए दोस्तों सब्सक्राइब, ताकि अगली बार से मैं जो नई नई वीडियो पोस्ट करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जाए। उसके बाद दोस्तों, आप लोगों को बहुत ही छोटा सा काम करना होता है। आप लोगों को कमेंट्स लिखना होता है दोस्तों, और कमेंट्स में आप लोगों को लिखना है दोस्तों रिंगटोन, और मेरे को सेंड कर देना है। दोस्तों, कमेंट फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, इसको कोई भी पैसे आपसे यूट्यूब चार्ज नहीं करता, ना ही हम चार्ज करते हैं। दोस्तों, जिस एप्लीकेशन की मैं बात कर रहा हूँ, ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर से बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। तो चलिए दिखाता हूँ ये कौन सी एप्लीकेशन हो और कैसे वर्क कर रही है। दोस्तों, इस एप्लीकेशन का नाम है माई नेम रिंगटोन। तो देखिए दोस्तों, ये जैसे ही ओपन होगा मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आप अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं। दोस्तों देखिए, सबसे पहले तो एडवर्टाइज आ गया, इसको मैं थोड़ा सा बियर करना होगा, उसका मैं कर देता हूँ क्लोज। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे बहुत सारे क्रिएट रिंगटोन है, सेव्ड रिंगटोन है, सेलेक्ट लैंग्वेज है, प्राइवेसी पॉलिसी है। तो दोस्तों, मैं सेलेक्ट लैंग्वेज में चलता हूँ, इंग्लिश इंग्लिश का रखा है, ओके कर देता हूँ दोस्तों। उसके बाद है सेव्ड रिंगटोन्स, तो मैंने अभी तक कोई सेव नहीं किया। उसके बाद चलते हैं क्रिएट रिंगटोन्स। तो देखिए दोस्तों, सेलेक्ट प्रीफिक्स को, प्रीफिक्स मतलब आप सबसे पहले क्या लगाना चाहते हैं, हाय, मिस्टर, मिस, डॉक्टर, डियर, एक्सक्यूज़ मी। तो मैं लगा लेता हूँ दोस्तों एक्सक्यूज़ मी। एंटर नेम, अब एंटर नेम कर देता हूँ दोस्तों। हाँ, मैं कर देता हूँ हेलो बॉस। तो यहाँ पे जब भी मेरे पास किसी का कॉल आएगा तो ये हेलो बॉस नाम से करेगा। देखिए दोस्तों, अब मेरे को कर दिया हेलो बॉस। अब मैं कर देता हूँ नेक्स्ट नेक्स्ट, बट राइट एक्सटर्नल स्टोरेज परमिशन अलाउड। तो मैं कर देता हूँ ओके, क्योंकि मेरे को इसको परमिशन अलाउ करना है, अदरवाइज ये एप्लीकेशन प्रॉपरली रन नहीं करेगा। मैं अलाउ कर देता हूँ दोस्तों इसको। जैसे मैं अलाउ करूँगा, देखिए एंटर पोस्ट फिक्स टेक्स्ट और सेलेक्ट पोस्ट फिक्स। अब मैं कर देता हूँ समवन इज कॉलिंग यू, आई एम योर ग्रैंड फादर, आई एम योर फ्रेंड, आई एम योर डैडी, आई एम योर मॉम, आई एम योर सिस्टर, आई एम योर ब्रदर, माई लव। तो मैं कर देता हूँ हे आंसर माई कॉल, प्लीज़ आंसर मी, कैन यू हे पिकअप कॉल दिस। तो ये मैं इसको ये लगा लेता हूँ दोस्तों। तो मैंने कर दिया नेक्स्ट। उसके बाद इंग्लिश, इंग्लिश को मैं कर दिया ओके। उसके बाद है दोस्तों, अब प्ले रिंगटोन, प्ले रिंगटोन में अगर प्ले करूँगा तो मेरे इस टाइम में वीडियो बना रहा हूँ तो ये प्ले नहीं हो पाएगा। अगर आप चाहते हैं तो प्ले करके भी देख सकते हैं, ये बहुत ही ईजिली प्ले होगा दोस्तों। यहाँ से आप प्ले करके भी देख सकते हैं, क्योंकि मैं वीडियो बना रहा हूँ स्क्रीन रिकॉर्डर से, तो इसलिए प्ले नहीं हो रहा। तो आप अपने फ़ोन में इस एप्लीकेशन का यूज़ करके नए नए नाम से अपने रिंगटोन बनाइए, और मेरे को बताइए कि आप लोगों को एप्लीकेशन कैसा लगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, हिट और शेयर करना ना भूलें। तब तक मिलते हैं अगली वीडियो में। टिल देन, थैंक यू।